दोस्तों, हज़रत फ़ातिमा की शादी के तीसरे दिन जब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी को लेने गए तो आपने अपनी बेटी से इरशाद फरमाया कि बेटी फ़ातिमा चलें। तो हज़रत फ़ातिमा अर्ज़ करने लगी कि या रसूल अल्लाह, आप मेरे वालिद भी हैं, आप नबी भी हैं, मेरी इतनी जुर्रत नहीं कि मैं आपको इनकार कर सकूं, लेकिन मैंने आपसे ही सुना है कि अपने शौहर की इजाज़त के बगैर घर से बाहर मत निकलना। अगर आप मुझे इजाज़त दें, हज़रत अली अभी घर में मौजूद नहीं है,